दोस्तों जो मैं आपको दिखा रहा हूँ पूरा सागवान की लकड़ी में बनाया गया सोफ़ा सेट का कुर्सी है, देख सकते हैं। जो पूरा सागवान की लकड़ी में बनाया गया और डिज़ाइन वाला कुर्सी है। नीचे आपको मैं दिखा देता हूँ। पूरा सागवान की लकड़ी में देख सकते हैं, बाग जैसा डिज़ाइन आगे मिल जाता है आपको। और दोस्तों साइड में भी आपको मैं दिखा दे रहा हूँ, बहुत ही शानदार है। नीचे आपको डिज़ाइन मिल जाता है, कोरियो काम दिया गया है। देख सकते हैं ये लोग वाइस साइड का कुछ बहुत ही बेहतरीन दिखता है। और आपको साइड में रॉड मिल जाते हैं 3, जो बहुत ही शानदार दिखता है दोस्तों। दोस्तों ये कुर्सी आपको सिर्फ 5,000 रुपये में मिल जाएगा, सिर्फ 5,000 रुपये में। देख सकते हैं, बैठने के लिए सबसे बेस्ट है और काफ़ी बेहतरीन कुर्सी है। पीछे का भाग देख सकते हैं और मजबूत कुर्सी है, पूरा सागवान की लकड़ी में बनाया गया है। दोस्तों ये कुर्सी आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर